एक तू सच्चा तेरा नाम सच्चा अनंत। पृष्ठ 1052। सतपुरुष बाबा फुलसंदे वाले कहते हैं, हे परमेश्वर, तेरे मौन गीत अंबर से उतर जब प्राणों को शून्य कर गए, तब दूर कहीं पर धुंध उठी मेरी आँखों में और प्यासी सांझ झुक आई क्षितिज के सूखे होठों पर। सतपुरुष कहते हैं, हे देवपुत्रों, उपक नामक तपस्वी ने भगवान बुद्ध के पर्यवदात वर्ण और लावण्यमय शरीर को देखकर उनसे पूछा, मित्र, किस कारण तुमने संसार त्याग दिया? तुम्हारा गुरु कौन है? तुम्हें किसके उपदेश में आस्था है? भगवान बुद्ध ने उपक से कहा, मैं सर्वविजयी हूँ, सर्वविद हूँ, सबसे अस्पष्ट हूँ, तृष्णा का विनाश कर मैं मुक्त हूँ। मैंने स्वयं अभिज्ञा प्राप्त की है। मेरा गुरु कोई नहीं है, मेरे सदृश अन्य कोई नहीं है। स्वर्ग में भी मेरा कोई प्रतिद्वंदी नहीं है। इस समय मैं धर्म चक्र प्रवर्तन के लिए वाराणसी जा रहा हूँ। वे मुक्ति की दुंदभी बजाकर मैं इन सोती हुई अंधी प्रजा को जगाऊंगा। उपक तपस्वी ने कहा, तुम्हारा महत उद्देश्य सफल हो। ऐसा कहकर वह एक दूसरी पगडंडी से चला गया। उपक व्याधों के सरदार का अतिथि बना। सरदार की पुत्री चापा थी, जो रूप लावण्य में अधिक थी। तपस्वी उपक चापा के सौंदर्य पर मोहित हो गया और भोजन छोड़कर उसने ये प्रतिज्ञा कर ली, यदि चापा को पाऊंगा तो जीऊंगा, अन्यथा मर जाऊंगा। सरदार जब शिकार से कुछ दिन बाद वापस आया तो उसने तपस्वी को मरणासन्न पाया। पैर दबाते हुए पूछा, भंते, क्या आपको कोई बीमारी है? बोलो भंते, जो मुझसे हो सकेगा मैं अवश्य करूँगा। उपक ने अपना मंतव्य बता दिया। व्याध सरदार ने पूछा, क्या कोई शिल्प भी जानते हो? उपक ने उत्तर दिया, नहीं। व्याध सरदार ने कहा, क्या बिना कोई शिल्प जानने वाला भी घर बसा सकता है? उपक ने उत्तर दिया, आपके शिकार को खरीद कर बाजार में बेचा करूँगा। व्याध सरदार ने उसे अपनी कन्या देना स्वीकार कर लिया और दोनों का विवाह हो गया। कालांतर में चापा के एक पुत्र उत्पन्न हुआ। उसका नाम सुभद्र रखा गया। रोते हुए शिशु को चुप करने के लिए चापा अपने पति का उपहास करती हुई प्राय कहा करती थी, उपक के पुत्र चुप हो जा, तपस्वी के पुत्र चुप हो जा, व्याध के पुत्र चुप हो जा। उपक को बहुत बुरा लगता। एक दिन उसने अपनी पत्नी से कहा, चापा, तू यह कभी अपने मन में न समझना कि मैं बिल्कुल ही गया बीता हूँ और मेरा कोई सहायक ही नहीं है। सर्वविजयी महापुरुष के साथ मेरी मित्रता है। मैं उनके निकट जाऊंगा। एक तू सच्चा तेरा नाम सच्चा।